लड़की थी उसने अपनी मदर को कहा कि आज मैंने जू देखने जाना है। उसने अपने हेयर्स पर जिग जैग वाला हेयर बैंड लगाया। उसने ड्रेस के ऊपर जो जैकेट पहनी उसकी जिप खराब हो गई। अब उसने दूसरी जैकेट डाली। जू में उसने बहुत से एनिमल्स देखे जिनमें एक ज़ेब्रा भी था। जब वो बच्चों के साथ जू के पार्क में खेल रही थी तब सभी बच्चों को आवाज़ सुनाई दी। बच्चों ने इधर उधर देखा। जब बच्चों ने ऊपर देखा तो ऊपर बहुत सारी मधुमक्खियाँ घूम रही थी। तो मधुमक्खियाँ कैसी आवाज़ निकाल रही थी? ज़ ज़। तो ज़ क्या है? जेड की फोनिक साउंड।